दोस्तों आज मेरे पास ये सोनी कंपनी का 21 इंच CRT टीवी है रिपेयर करने के लिए। ये टीवी काफ़ी पुराना है, तो इस टीवी में फॉल्ट क्या है, प्रॉब्लम क्या है। इसमें कोई सा भी लाइट वगैरह नहीं आ रहा था, पिक्चर वगैरह नहीं आ रहा था, और जो इंडिकेटर है वो भी नहीं ग्लो कर रहा था। ये जो इंडिकेटर है, तो मैंने इसको ओपन करके देखा, तो इसका जो पावर सप्लाई पे STR है, STR ख़राब हो गया, शॉर्ट हो गया पूरी तरीके से। तो इस STR को हम चेंज करेंगे, नया STR और मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, हमारे मार्केट में अवेलेबल नहीं है। काफ़ी ढूंढने पर मेरे को मिला है। और यहाँ पे जो PF है, एक एक PF को भी मैंने बाहर निकाला, और यहाँ पे देख सकते मार्केट से मैंने लेके आया है। तो इसी स्टेयर को हम लगाएंगे और ये PF को भी लगाएंगे। PF ये PF के लिए स्टेयर शॉर्ट हो गया था, PF ख़राब हो गया था, इसलिए देख सकते हैं। स्टेयर को हम अभी बैठे रहे, सोल्डरिंग करेंगे, उसके बाद पिक्चर